फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 13 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ना कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप लिखा हुआ है, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन में ना छोटा सा माइक होता है, माइक को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण कॉल करते समय आवाज नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर है सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम सिक्योरिटी आपको लिखना है, तो नीचे सिस्टम सिक्योरिटी का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब देखिए, इस वाले पेज पे सिक्योरिटी अपडेट का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अब आपको ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें सबसे ऊपर है सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा इरेज ऑल डेटा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा पे आप दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है? तो ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।